तो अभी हम जानेंगे, ये हमारा सैमसंग का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है जो कि इन्वर्टर बेस पर है। तो इसमें वायरिंग किस तरीके से की जाती है, कौन से कनेक्टर किस काम में आते हैं और कौन कौन से डिवाइस लगे होते हैं, ठीक है। ये हमारा है नॉइज फिल्टर सेक्शन। क्या है? नॉइज फिल्टर सेक्शन। इसके अंदर एक इनपुट और एक आउटपुट होगा। क्या होगा? इनपुट और आउटपुट। यहाँ पे ये इन होगा और यहाँ से आउट होकर के सप्लाई आपकी पीसीबी में आ जाएगी, ठीक है जी सर। अब यहाँ पर पीसीबी में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर एक रिले यहाँ पर दिखता है और एक रिले यहाँ दिखता है। ये दो रिले आपके दिखते हैं, ये दोनों पावर रिले हैं। कौन से रिले? पावर रिले। और यहाँ पर लाइन की सप्लाई दी जाती है और इसी से रिएक्टर के माध्यम से, अब यहाँ पे आपको एक रिएक्टर दिखेगा। क्या दिखेगा? रिएक्टर के माध्यम से ये लाइन की सप्लाई यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। न्यूट्रल की सप्लाई आपकी डायरेक्ट इस रिले पर आएगी। कहाँ पे आएगी? इस रिले पर। और यहाँ से इसका आउटपुट जाएगा डोर स्विच पे। किस पे जाएगा? डोर स्विच पे। यानी जब ये रिले ऑन होगा तो इसका आउटपुट हमारे डोर स्विच पे चला जाएगा और इस डोर स्विच पे न्यूट्रल की सप्लाई हमारी आ गई। लाइन की सप्लाई जो आएगी वो इस एसएसआर और इस रिले के माध्यम से आएगी, ठीक है। जब आपका डोर लॉक हो जाएगा तो यहाँ से जो न्यूट्रल आउट होगा वो हीटर पे, इनलेट वाल पे और ड्रेन मोटर पे जाएगा। कहाँ जाएगा? हीटर पे, इनलेट वाल पे, ड्रेन मोटर। समझ आया? जी सर। तो ये सारी चीजें न्यूट्रल की सप्लाई यहाँ से चली जाएगी। पीसीबी से जो सप्लाई हमारी आउट होगी, क्योंकि जब इनलेट वाल पे, ड्रेन मोटर पे और हीटर पे न्यूट्रल पहुंच जाएगा तो वहां हमें क्या चाहिए? लाइन की सप्लाई चाहिए। कौन सा सप्लाई चाहिए? लाइन का सप्लाई। वो जाएगा इस एसएसआर से। कहां से जाएगा? एसएसआर से और इस रिले से। आया समझ में? यस सर। क्लियर है? यस सर।